So today I am going to revise MCQs from chapter French Revolution. Okay? Because paper jo hai, that is in the full form of MCQ. No subjective questions. Test jo revision test hai, first revision test, that is from history and totally in the form of MCQ. 10 marks history, 10 marks maybe economics hai ke geography hai with history. You know it very well. And in paper, 20 marks history civics, for paper bol rahi hu main, 20 marks geography and economics. Is it clear? 40 ho gaye. 10 marks for your assessment. Jo aap activities karte ho, homework copy plus PT1. Is it clear? So 20 marks history and civics, 20 for geography and economics. So today I'm going, only one chapter you are having in this term, only French Revolution. Now listen the questions, and I think without options, aapko answers aane chahiye. ठीक है, listen carefully, but इतना भी over confident नहीं हो जाना, options पढ़ो ही नहीं. कई बार two answers correct देके पूछा होता है, both one and two, और बच्चा सिर्फ एक को करे correct तो number नहीं मिलेंगे. Now listen. When did French Revolution occur? Now listen carefully. Oh, I have written on the blackboard also. तो ये question मैं कैसे पूछूं? 14 July 1789. ये तो question यहाँ पे ही लिख दिया मैंने. ठीक है, तो आंसर इज रिटन. तो इसकी मैं अब ऑप्शंस नहीं बोलने वाली, वैसे भी आपको टिप्स पे है. फ्रांस का रेवोल्यूशन कब आया? 14 जुलाई 1789. तो इसको मैं अब बोल ही नहीं रही. ठीक है, अब देखो ऑप्शंस कैसे दी हुई हैं, कंफ्यूज करने के लिए. पता होना चाहिए 14 जुलाई 1780. 14 जुलाई सब में दिया उन्होंने. 14 जुलाई 1789, 14 जुलाई 1796, 14 जुलाई 1785. 1789 is correct option. ठीक है ना, सब में 14 जुलाई देके कंफ्यूज किया हुआ है. नेक्स्ट, व्हाट वाज स्टेट टैक्स कलेक्टेड बाय चर्च? लिसन केयरफुली. बाय किंग, यूनिट ऑफ करेंसी इन फ्रांस, नन ऑफ दीज. टैक्स कलेक्टेड बाय, गुड, टैक्स कलेक्टेड बाय is the correct answer. Tax collected by, that is the correct answer. ठीक है, next, next is tax from peasants to church was called, tax from peasants to church was called tithe, tele, livers, manor. Good, tithe. Who wrote two treatises of government? Rousseau, John Locke, Voltaire, Montesquieu. Who wrote Spirit of Laws? सबको आते हैं सारे क्वेश्चन. Who wrote Social Contract? Rousseau. Next is, which period in the history of France is known as Reign of Terror? Without option answer do. 1793 to 1794, because ye kiska period tha, whose period was it? Robespierre. And his period in French history came to be known as Reign of Terror. Whose rule in the history of France is known as Reign of Terror? Ye to sabko hi pata hai, Robespierre. Pehle unhone period pooch liya, baad mein whose period bhi poocha. Napoleon was finally defeated at, in, very good, without option of answer there, Waterloo in 1815. In 18, Napoleon was defeated in the Battle of Waterloo in 1815. The ideas of, listen carefully, ideas of dash and dash were the most important legacy of the French Revolution. Dhyan se sunna. Liberty, democratic rights, इकोनॉमिक इक्वालिटी, वोटिंग राइट्स. वोटिंग राइट्स तो थे नहीं लोगों के पास, है ना. लिबर्टी, सोशल राइट्स. सोशल राइट्स तो मिले ही नहीं थे, कहाँ गैप बिटवीन रिच एंड पुअर था वहां पे. लिबर्टी, इक्वालिटी. अब आप बताओ, मैं बोल रही हूँ ध्यान से सुनना. आइडियाज ऑफ डैश एंड डैश वर द मोस्ट इम्पोर्टेंट लेगेसी ऑफ द फ्रेंच रेवोल्यूशन. लिबर्टी, इक्वालिटी एंड और था उनका, गुड.
व्हाट डिड रेड कैप वोन बाय सेंट प्लूटोस इन फ्रांस सिंबलाइज, उनकी रेड कैप क्या सिंबलाइज करती थी, ध्यान से सुनिए। वेरी गुड, लिबर्टी। विदाउट ऑप्शन आपको आंसर आ रहा है लिबर्टी। व्हाट वाज द लिटरल मीनिंग ऑफ सेंट प्लूटोस, दोज विदाउट नी ब्रीचेस, दोज हु वेयर रेड ट्राउजर्स, फीमेल फिगर ऑफ लिबर्टी, द अरिस्टोक्रेट्स। Those without, in the context of France, what was tele? Indirect tax था, direct tax था, custom duty थी, कि none of these थी, बताओ। Tele was collected by state government, direct tax था, it was direct tax collected by who collected tele? State government. Next is, in the context of France, the tennis court oath took place on tennis court oath, means tennis court ground में नहीं चले जाते वो, तो वहां पे कौन सी डेट को उन्होंने oath ली, listen the dates carefully, करवाई हुई है मैंने, डेट बताई थी 14 जुलाई, 5 मई को उनकी मीटिंग होती है ना, तो वहां से उठ के वो कब जाते हैं आपने वो बताना है। 14 जुलाई 1789 वो तो हो ही नहीं सकती क्योंकि वो तो रेवोल्यूशन की डेट है। नेक्स्ट 20 जून 1789, 4 अगस्त तो आपको पता ही है फायर डिक्री वाली डेट है, ठीक है, 5 मई को मीटिंग हुई, तो बची कौन सी, 20 जून 17। कई बार ऐसे भी सोचने पड़ते हैं आंसर, कई बार नहीं ना आए, बाकी ऑप्शंस को देख लो ध्यान से। 14 जुलाई 1789 हो ही नहीं सकता क्योंकि उस डेट को क्या हुआ था, रेवोल्यूशन। 4 अगस्त यू नो इट वेरी वेल के फायर डिक्री, 5 मई को तो मैंने अभी बताया मीटिंग स्टार्ट हुई थी, बाहर का बाय 20 जून 1789। Who wrote the pamphlet? What is the third estate? This is. Who among the following enjoyed certain privileges by birth in France during the late 18th century? Clergies and आपने ऐसे बोल दिया फर्स्ट एंड सेकंड एस्टेट विदाउट, बिकॉज यू हैव गिवन आंसर विदाउट ऑप्शन, गिविंग ऑप्शन, तो कितने इंटेलिजेंट बच्चे हैं, विदाउट ऑप्शन आंसर आ रहे हैं, बट यहाँ पे ऑप्शन में लिखा हुआ है क्लर्जीज एंड नोबल्स, तो तब भी आपको समझ आ जाएगा क्लर्जी कौन थे, फर्स्ट एस्टेट, सेकंड एस्टेट कौन थे, नोबल्स, तो आपने बोला फर्स्ट एंड सेकंड एस्टेट, बट यहाँ पे क्लर्जीज एंड नोबल्स, तो आपको वहां पे जो दिया उसी को करेक्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट, बेस्ड ऑन फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791, who were known as active citizens, listen carefully, मैं बोलती हूँ, only men above 25 years of age, highest bracket of taxpayers, those who were elected by people, those who were entitled to vote, those who were entitled to, एक मिनट, 25 वाले, तो फिर हम तो साथ में ये भी कहते हैं कि वो property owners होने चाहिए थे, इन्होंने तो सारे मेल को कह दिया ओवर एट द एज ऑफ 25, सबको थोड़ा वोटिंग राइट मिला था, दोस हु वर एंटाइटल्ड टू वोट, क्योंकि उन्होंने कुछ लोगों को सिलेक्ट किया था, कुछ ही को, सबको नहीं लिया था। ऑल, अब यहाँ पे आपने कंफ्यूज होना है क्योंकि ओनली मेन, मैं बोल रही हूँ ओनली मेन, ये तो हम कहते हैं कि उन्होंने वोटिंग राइट दिया ओनली टू मेल ओवर एट द एज ऑफ 25, बट हम साथ में ये भी तो कहते हैं देवर मस्ट बी, दे शुड बी प्रॉपर्टी ओनर्स एंड टैक्स पेयर्स, हम साथ में ये भी तो कहते हैं ना, तो ये तो चीज उन्होंने तो यहाँ पे तो ऑप्शन ये कह रही है कि सारे मेल को राइट दे दिया, राइट टू वोट, सब मेल को दिया था राइट टू वोट, नहीं, दोज हु वर एंटाइटल्ड टू वोट। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्ट अबाउट फ्रेंच सोसाइटी ऑफ 18th सेंचुरी, इनमें से फ्रांस की सोसाइटी के साथ कौन सी बात मैच नहीं हो रही, कौन सी करेक्ट नहीं है, नो लिसन, इट वॉज डिवाइडेड इंटू 3 स्टेट्स, ये तो ठीक है। नेक्स्ट, members of first 2 estates enjoyed privileges by birth, correct hai ye to, people of all estates were paying taxes, peasants were the part of the third estate, ye bhi true hai, so which is false, ke sare log to tax de hi nahi rahe the wahan pe, sari estates ke log thoda tax bhar rahe the। In the context of France, the fall of Bastille took place on, वो भी क्लियर है, 14 जुलाई 1789, नेपोलियन वाज फाइनली डिफीटेड एट इटली के वाटरलू,
अब फोर क्वेश्चन नंबर 1, 2, 4 लिसन केयरफुली. स्टेटमेंट्स आर गिवन, वन लेबल्ड एज अजर्शन ए एंड अदर लेबल्ड रीजन आर. जो अजर्शन है उसके साथ ए है, रीजन वाले के साथ आर. सिलेक्ट द करेक्ट आंसर टू दीज क्वेश्चंस फ्रॉम द कोड्स 1, 2, 3 and 4 दिया होगा. ठीक है, जैसे उन्होंने दिया होना है, फर्स्ट ए में लिखा होगा बोथ ए एंड आर आर ट्रू. ठीक है, आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द अजर्शन. ठीक है, ऐसे दिया होगा. आप अपनी स्टेटमेंट पढ़ के फिर अगर आपको फर्स्ट वाला ठीक लगे तो आप वन लिखोगे अपने आंसर में. ठीक है, सेकंड सुनो, बोथ ए एंड आर आर ट्रू बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ अजर्शन. ए इज ट्रू, आर इज फॉल्स. ए इज फॉल्स, आर इज ट्रू, ऐसे होएगा. तो साथ में 1, 2, 3 ये जो दिया, आपने इन्हीं में से एक ऑप्शन सिलेक्ट करनी है. आपको अपना क्वेश्चन पढ़ना है, इनमें से ऑप्शन एक लेनी है. तो लिसन, इसमें दिया हुआ है अपॉन हिज एक्सेशन लुईस 16 फाउंड एन एम्प्टी ट्रेयरी. जब वो रूलर बना तो ट्रेयरी एम्प्टी मिली थी ना, इट्स ट्रू. नेक्स्ट, लॉन्ग इयर्स ऑफ फेमाइन हैड ड्रेन्ड द फाइनेंशियल रिसोर्सेज. बताओ दोनों में से मैंने क्या बोला है. बोथ ए एंड आर आर ट्रू. ट्रू है ना दोनों ही. क्यों, फ्रांस में फेमाइन भी तो हम कहते हैं ना, सबसिस्टेंस क्राइसिस अकर्ड इन फ्रांस, एवरीथिंग वाज इन डेंजर, नथिंग टू ईट, हम बोलते नहीं है. तो आपने कहना बोथ ए एंड आर आर ट्रू. वेट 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 वेट, एक मिनट. आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ अजर्शन. ध्यान से सुनो, वहां पे था ही नहीं कुछ भी. लुईस को खाली ट्रेयरी मिली. फ्रांस में प्रॉब्लम्स चल रही थी. अब खाने के लिए भी लोगों के पास कुछ नहीं था, तो वो ठीक है. लुईस ने तभी तो टैक्सेस पर लगाए थे लोगों के ऊपर, बिकॉज ट्रेयरी ही नहीं उसको खाली मिली, और साथ में फेमाइंस भी आ गए उसको दोनों तरफ से. जैसे हम कहते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई इंडिया में, ब्रिटिश ने इंडियंस को फोर्स किया टू टेक पार्ट इन द फर्स्ट वर्ल्ड वार. इंडियंस ने पार्ट लिया, उधर से इंडिया में टू फेमाइंस भी आए उन दिनों. इंडिया के लोगों को भगवान की तरफ से भी मार पड़ी, मीन्स ब्रिटिश की तरफ से भी पड़ी, भगवान की तरफ से भी पड़ गई. 13 million इंडियंस लॉस देयर लाइफ इन दैट. तो अपने आप सोचो कि दोनों तरफ से ही लोगों को मार पड़ी. एक तरफ तो वार में लगे, दूसरी तरफ घरों में यंगस्टर थे ही नहीं, सब ओल्ड एज और बच्चे रह गए थे घरों में. वुमेन रह गई थी, कमाने वाला कोई नहीं था घरों में. हाउस होल्ड इनकम केम डाउन. तो बात तो लिंक्ड है ना, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आई तो लुईस को फाइनेंस खाली मिले, साथ में फाइनेंस भी आ गए वहां पे. नेक्स्ट, अब ध्यान से सुनना, मेंबर्स ऑफ द फर्स्ट टू एस्टेट एंजॉयड सर्टेन प्रिविलेजेस बाय बर्थ. मेंबर्स ऑफ, मैंने बोला फर्स्ट टू एस्टेट enjoyed certain privileges by birth. Next, they were respected by the society. मैंने true बोला. Third, first and second estate की respect हो रही थी society में. Third estate के लोग तो उनके against थे. तो they were respected by the society. They were enjoying rights, but third estate तो उनके against नहीं थी. Philosophers क्या कहते होते थे, राइट शुड बी गिवन ऑन द बेसिस ऑफ मैरिट, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ बर्थ. तो क्या उनकी रिस्पेक्ट थी सोसाइटी में. इट मीन्स ए इज करेक्ट बट बी इज फॉल्स. बी फॉल्स है, बी उनकी सोसाइटी में कोई रिस्पेक्ट नहीं थी. ध्यान से पढ़ना है फिर करना है. फर्स्ट करेक्ट है, मैंने बोला फर्स्ट एंड सेकेंड एस्टेट इंजॉय कर रहे थे राइट्स. सेकेंड में मैंने बोल दिया दे वर रिस्पेक्टेड बाय द सोसाइटी. सोसाइटी तो फिर थर्ड स्टेट मेजोरिटी पॉपुलेशन किसकी थी, तो क्या वो उनकी रिस्पेक्ट कर रहे थे. अगर रिस्पेक्ट करते होते तो फिर राइट्स ही ना मांगते, फिर तो रहते वैसे. वो तो रिस्पेक्ट उनकी करते नहीं, तो चेंजेस मांगते. नेक्स्ट, द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द फर्स्ट एस्टेट व्यूड देमसेल्व्स एज स्पोक्समैन ऑफ द होल फ्रेंच नेशन. दे एंजॉयड सर्टेन प्रिविलेजेस बाय बर्थ. Very good. A is false. Good. A is false. R is true. Good. Next, arrange the following in correct sequence. ये भी आप आने हैं. Now listen carefully. Reign of terror. आप अपने मन में ना periods लाते जाना.
फॉर एग्जाम्पल रेन ऑफ टेरर के लिए आप लेके आओगे 1793 to 94, 1793 to 94, ध्यान से सुना। बेस्टाइल अटैक 1780, तो वो मैंने बोला 1793 to 94। नेक्स्ट, फर्स्ट इज रेन ऑफ टेरर, सेकेंड बेस्टाइल अटैक, थर्ड नेशनल असेंबली कंप्लीटेड द ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन। फर्स्ट आप बताओ, फर्स्ट कब हुआ? 17 बेस्टाइल वाला ना, सेकेंड नेशनल असेंबली कंप्लीटेड कब कंप्लीट हुआ था? 1791। एंड थर्ड नंबर पे किसने आना है? रेन ऑफ टेरर 1793-94। अगर आप इनको जब आप ये इनको सीक्वेंस ऑर्डर में करोगे ना, अगर आप इयर्स को दिमाग में लाओगे, आपका कभी गलत नहीं होएगा। नेक्स्ट, मैच नाउ लिसन केयरफुली। लुई 16, विदाउट ऑप्शन आंसर देना, देखती हूँ मैं, आप देखते हो। लुई 16 असेंडेड द थ्रोन ऑफ फ्रांस, आपको मैं ऑप्शंस दे देती हूँ, चलो 1774-1789, 1774, स्टॉर्मिंग ऑफ बेस्टाइल, नेपोलियन वाज डिफीटेड एट वाटरलू, 18। अब इसको करना कैसे है? मैच आप वहां पे मैच तो कर नहीं पाओगे, व्हाट टू डू, ऐसे ऑप्शंस दिए होंगे। देखो ए में ऐसे दिया हुआ है, वन फर्स्ट उन्होंने ए, फिर सी, फिर बी। आपने फर्स्ट को किसके साथ मैच किया? 1774, तो सी देखो कहाँ पे है, फर्स्ट नंबर पे। एक बार सी दो में होता है, फिर सेकंड ऑप्शन को मैच करके देखो उसका आंसर किधर है, फिर मैच करके तीनों, फिर लिखना आंसर। कई बार फर्स्ट ऑप्शन देख के ही ना लिख देना, सी इधर भी लिखा हो सकता है, इधर भी लिखा हो सकता है। ये फर्स्ट ऑप्शन उन्होंने करेक्ट दे दी, सेकंड आके गलत कर दी, फिर आपको अपनी ऑप्शंस को मैच करना है, देन यू हैव टू गिव आंसर। पता चल गया, मैच भी आने हैं और इस वे से आने हैं। नेक्स्ट, अब फिर मैं बोलती हूँ, नेपोलियन क्राउंड, ऐसे बताओ उसका ईयर। 1804, एग्जीक्यूशन ऑफ लुई 16 1793, वेरी इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स ऑफ दिस क्लास। नेशनल असेंबली कंप्लीटेड द ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन 1791, तो आप कर लोगे, आपको सारे आंसर्स ही आते हैं, वेरी गुड। नेक्स्ट, यूनिट ऑफ करेंसी ऑफ फ्रांस, एन एक्सट्रीम सिचुएशन वेयर बेसिक मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, गुड, सब्सिस्टेंस। नेक्स्ट इज, इन हिज टू क्रिटिसाइज ऑफ गवर्नमेंट डैश सो टू रिफ्यूट द डॉक्ट्राइन, जॉन लॉक, क्या आना है, जॉन लॉक। इन हिज बुक डैश मॉन्टेस्क्यू, अभी मैंने बोला भी नहीं आप आंसर, ऑन सितंबर 1792 द कन्वेंशन अबॉलिश द मोनार्की एंड डिक्लेयर्ड फ्रांस अ, ध्यान से सुनना, लिसन केयरफुली, सुन लो पहले। ऑन सितंबर 1792 द कन्वेंशन अबॉलिश द मोनार्की, रॉबस्पियर ने मोनार्की को अबॉलिश किया था, एंड डिक्लेयर्ड फ्रांस, किसके अगेंस्ट लोग बोलते थे तो पनिशमेंट रहता था, रिपब्लिक, रिपब्लिक इज द करेक्ट आंसर, बिकॉज रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं लाया था वो फ्रांस में, रॉबस्पियर को दिमाग में लाओ ना। नेशनल असेंबली कंप्लीटेड ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन इन 1791 एंड मेन ऑब्जेक्ट वाज टू गिव लिमिटेशंस टू द पावर्स ऑफ मेंबर्स ऑफ द डैश क्लब, जैकोबिन क्लब। Group of persons invested with special functions in church, clergy. Direct tax levied on member of the third estate. Why was Bestial hated by, listen carefully, Why was Bestile hated by French people? Because किसकी despotic power थी ये? It was the despotic power of Louis XVI. It was the despotic power of
Versailles was the despotic power of leaders of national assembly. ध्यान से सुनना, मॉन्टेस्क्यू, आपने एक लीडर बताना है, इसमें से मैं जो करेक्ट बोलूंगी आपने वो बताना है. लीडर ऑफ नेशनल असेंबली मॉन्टेस्क्यू, रूसो, एबेसीज. वुमेन के क्लब का नाम बताना है, टू वुमेन क्लब. ऐसे बोलती हूँ, सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी रिपब्लिकन वुमेन. लर्न दीज टू क्लब, सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड रिपब्लिकन क्लब. मैं भी बोलू, आउट ऑफ दीज विच वॉज द वुमेन क्लब, जैकोबिन के रेवोल्यूशनरी ऑफ सॉरी सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी या फिर रिपब्लिकन वुमेन, रिपब्लिकन. अब मैं बोलू आउट ऑफ दीज विच वॉज नॉट द वुमेन क्लब. नाउ लिसन, मैं दोनों ये बोल दू, सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी रिपब्लिकन वुमेन जैकोबिन. स्लोगन ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन, लिबर्टी इक्वालिटी एंड मोटिव ऑफ वुमेन क्लब. व्हाट वाज द मेन मोटिव ऑफ वुमेन क्लब? पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक मैटर्स को डिस्कस करना था इन्होंने. टू पुट फॉरवर्ड द डिमांड ऑफ वुमेन, टू फाइट फॉर द राइट्स ऑफ वुमेन. मेन एम ऑफ द वुमेन क्लब, विच बैटल सील्ड द फेट ऑफ फ्रांस इन 1815? वेरी गुड, बैटल ऑफ. नेम द यूरोपियन पावर्स दैट डिफीटेड नेपोलियन इन द बैटल ऑफ वाटरलू. आपको ऐसे भी तो आ सकता है ऑस्ट्रिया. मैं एक मिनट में बोलती हूँ, लिसन केयरफुली. ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया, पर्शिया. लिसन केयरफुली. ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया. ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया. विच इज करेक्ट? आप मुझे ये बताओ, फर्स्ट वाली करेक्ट थी कि लास्ट वाली? फर्स्ट में मैंने प्रशिया को पर्शिया बोल दिया, तो ये पता चलेगा ना, पर्शिया अलग कंट्री है. मैंने ऑस्ट्रिया को ऑस्ट्रेलिया बोल दिया, ऑस्ट्रेलिया अलग कंट्री है ऑस्ट्रिया. तो ये बिल्कुल सोच समझ के करने आंसर्स. ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया. ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया. ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया एंड पर्शिया. मैंने पर्शिया बोल दिया, मैंने प्रशिया नहीं बोला. ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया इज करेक्ट ऑप्शन. नेक्स्ट, इन विच ईयर फ्रांस बिकेम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की? 1791. कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फ्रांस स्टार्टेड विद द वर्ड्स डेक्लारेशन ऑफ राइट्स ऑफ मैन एंड सिटीजन. वुमेन के क्लब का जो उन्होंने वुमेन ने कॉन्स्टिट्यूशन सेटअप किया था, दैट स्टार्टेड विद डेक्लारेशन ऑफ राइट्स ऑफ वुमेन एज सिटीजन. बस मैन की जगह क्या आ जाना है? Women. Who were considered as passive citizens? Women and non-property owners, males. Women and non-property owner, male. अब मैं बोलूँ, out of these, which was not the part of the Napoleonic Code? Listen carefully. Infrastructure was improved, guild restrictions removed, and democracy was established. क्योंकि वो डेमोक्रेसी तो लेके ही नहीं आया, वो कैसी गवर्नमेंट लेके आया था? मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. नेपोलियन रीइंट्रोड्यूस्ड मोनार्की एंड हु अबॉलिश स्लेवरी इन फ्रांस? रॉबर्टस्पियर. इन विच ईयर रॉबर्टस्पियर अबॉलिश स्लेवरी इन फ्रांस? 1790. इन विच ईयर नेपोलियन रीइंट्रोड्यूस्ड? After how many years Napoleon reintroduced? In which year slavery was totally abolished in France? After how many years Louis XVI called the meeting of the State General? 175.
Earlier it was called by his ancestors in 1614 and Louis called this meeting on 5th May 1780. Earlier it was called by his ancestors in 1614 Parliament of France. Reichstag, body of estate general, Duma. Body of estate general, Parliament of France. Fire decree was आपको के पास्ट इन 4th August 1789. गलत, 4th August 1789 मैंने लर्न नहीं कर पाए थे. 1789 में बहुत कुछ हुआ. सबसे पहले अब मैं बोलू, बस एक मिनट, मैं इसको कहती हूँ सीक्वेंस ऑर्डर में करूँ. बेस्टाइल फोर्ट, फिर मैं बोल रही हूँ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फ्रांस, फायर डिक्री एंड टेनिस कोर्ट ग्राउंड. चार मैंने बोले, आपने इनको सीक्वेंस ऑर्डर में करना. सबसे पहले क्या हुआ? बेस्टाइल फोर्ट. सेकेंड 20, गलत, वो जुलाई है, जून में हुआ टेनिस कोर्ट ग्राउंड. सबसे पहले फिर क्या हुआ? गलत, गलत, बेस्टाइल भी नहीं है. सबसे पहले टेनिस कोर्ट ग्राउंड 20 जून 1789. सेकंड नंबर पे बेस्टाइल 14 जुलाई 1780. थर्ड नंबर फायर डिग्री 4th अगस्त 1780. एंड फोर्थ नंबर मैंने बोला कॉन्स्टिट्यूशन 1791 1790. तो नंबर वन क्या हुआ? टेनिस कोर्ट ग्राउंड 20 जून 1789. भूल गए टेनिस कोर्ट ग्राउंड में मिले थे वो 20 जून 1780. बेस्टाइल फोर्ट. तो इस वे से जब अगर आप अपना लेसन दिमाग में लाओगे ना पूरा, के इवेंट को दिमाग में लाओगे एंड साथ में ईयर्स को दिमाग में रखोगे, कभी गलत नहीं होगा. आपको इतना तो बताना 20 जून को ये लोग बेस्टाइल मीटिंग से बाहर आते हैं. मीटिंग हुई कब थी? 5th मई 1789. 5th मई 1789 अभी याद रहेगा. आपको सीक्वेंस ऑर्डर में भी लिखना आ सकता है पेपर में. इज इट क्लियर?